हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल कोलकाता ब्लॉगर वंदना में। और आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड मज़ेदार फिर से एक चैलेंजिंग वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आ गई हूं, जो कि आज बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। ये हिचुप यानी हिचकी चैलेंज होने वाला है। स्पाइसी फूड हिचुप चैलेंज है ये वीडियो। मेरे कुछ फ्रेंड्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया है कि आप ये चैलेंजिंग वीडियो कीजिए, हिचकी वाली चैलेंजिंग वीडियो। आप इसे हिचकी भी बोल सकते हैं, इंग्लिश में इसे हिचुप बोलते हैं। तो आज मैं स्पाइसी फूड के साथ में करने वाली हूँ ये चैलेंज। तो आप लोगों के साथ में मैं बता भी दूंगी कि मैं कितना स्पाइसी बना रही हूँ। तो आप लोग इस वीडियो को पूरे इन तक देखिएगा, पसंद आएगी तो कीजिएगा लाइक, मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। और यहाँ पे मैं ली हूँ 2 हरी मिर्च और 1 प्याज कटी हुई। मैं इसी तरीके से मैगी बनाती हूँ, मुझे इसी तरीके से बनी हुई मैगी पसंद है। आज मैं मैगी ही बनाने जा रही हूँ इस चैलेंज के लिए। तो यहाँ पे तेल गर्म होने के बाद मैं उसमें डाल दी हूँ प्याज एंड मिर्च और उसे डाल करके थोड़ा सा भून लूँगी। प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक मैं भून लूँगी। यहाँ से प्याज जो है सॉफ्ट से होने लगे हैं, तो मैं इसमें पानी डाल दी हूँ 1 बाउल, जितने में मैगी अच्छे से बन जाए। मैं एक बड़ा वाला पैकेट बना रही हूँ मैगी का, और इस तरीके से बहुत ही इजीली बन जाता है एंड बहुत ही टेस्टी लगता है, मुझे इसी तरीके से पसंद है। तो इसमें डाल दी हूँ मैगी और उसके बाद डाल दूँगी मैगी का मसाला। और जो कि ये स्पाइसी बनाना है इसे, तो मैं इसमें मिर्ची पाउडर का यूज करूँगी। वैसे तो मैं मैगी में मिर्ची पाउडर नहीं डालती, यहाँ पे चैलेंज है इसलिए मैं मिर्ची पाउडर का यूज कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं लूँगी 1 स्पून मिर्ची पाउडर डाल दी हूँ। उसके बाद फिर से ले रही हूँ हाफ स्पून मिर्ची पाउडर। मैं बहुत ज़्यादा नहीं डालूंगी क्योंकि मैं हरी मिर्च भी डाली हूँ। तो यहाँ पे मैं 1.5 चम्मच डाल दी हूँ मिर्ची पाउडर। देख लीजिएगा मैगी का कलर कितना रेड सा होने लगा है। अभी से इतना रेड दिख रहा है, पता नहीं खाने में क्या करेंगे। मेरे तो नाक कान से लग रहा है धुएं निकलेंगे, इतना ज़्यादा तीखा हो जाएगा। आप अभी से ही देख सकते हैं कितना रेड दिख रहा है, खाने में उतना ही ज़्यादा तीखा लगेगा ये। और मुझे तीखा तो पसंद ही नहीं है एकदम। तो यहाँ पे मैं अब प्लेट में सर्व कर ले रही हूँ। मैगी मेरा बन करके रेडी हो गया हुआ है, तो मैं प्लेट में सर्व कर ले रही हूँ। और आप लोगों से मिलते हैं यहाँ पे खाने पे। इसे कैसे खाती हूँ मैं, खा पाऊँगी या नहीं ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे मैं हिचुप चैलेंज के लिए बनाई हूँ वो है नूडल यानी मैगी। मैगी किसे पसंद नहीं होती है, मुझे भी बहुत पसंद है मैगी। तो मैं वही बनाई हूँ आज स्पाइसी फूड में। मुझे वही अच्छा लगा है ज़्यादा, तो मैं वही बना ली हूँ। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा दे रही हूँ कितने रेड से हैं। यहाँ पे देख लीजिए आप, एकदम रेड है। मैं इसमें 2 हरी मिर्च का यूज की हूँ एंड 1.5 रेड चिली पाउडर का। तो आप देख सकते हैं ये ऑलरेडी इतने रेड से दिख रहे हैं। कैमरा के कारण शायद उतनी अच्छी ना दिख पाए, अभी मैं शाम में कर रही हूँ इसलिए आप देख सकते हैं यहाँ कितना रेड है। तो पता नहीं मैं इसे कितना खा पाती हूँ, पता नहीं मैं इसे कितना अच्छे से खा पाऊंगी, पूरा खा पाऊंगी या नहीं। इसे जानने के लिए आप पूरे इन तक देखिएगा इस वीडियो को। चलिए अब खाना स्टार्ट कर देते हैं बातें ना करते हुए। इसमें हरी मिर्च भी है, 2 हरी मिर्च है। वैसे मुझे तीखा पसंद तो नहीं है, बट मैं चैलेंज के लिए कर ले रही हूँ। बहुत तीखा है।
तीता लग रहा है, पानी पी लेती हूँ थोड़ा सा। फ्रेंड्स, जो कि मैं तीता बिल्कुल भी नहीं खाती हूँ, आप लोगों के लिए मैं इतना तीखा खा ली हूँ। तो आप लोगों को अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो कीजिएगा लाइक। बहुत ही तीखा था ये नूडल्स। मैं तीखा वैसे बिल्कुल भी नहीं खाती हूँ, हरी मिर्च हल्का फुल्का खा भी लेती हूँ, बट ये बहुत ज्यादा तीखा था फ्रेंड्स। मेरी तो एकदम जुबान जल रही है। अभी मैं जाकर के जस्ट कुछ खा लूंगी मीठे में, बहुत ज्यादा तीता लग गया है मुझे। तो बाय बाय। और कोई भी रिक्वेस्ट या हो सजेशन तो फिर मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए।